आज मारुति जिम्नी जब ऑफरोडिंग में चैलेंज करेगी महिंद्रा थार को, तो क्या मारुति जिम्नी अपनी पावर महिंद्रा थार के सामने दिखा पाएगी? ये तो वीडियो में आगे पता चलेगा। उससे पहले अगर आप थार लवर हो तो वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। पहले मैदान में अपने इंजन की पावर दिखाने उतरी मारुति जिम्नी, जिसने मैदान में कदम रखते ही ऑफरोडिंग की आग लगा दी और कमाल की ऑफरोडिंग दिखाई। फिर आई महिंद्रा थार, जिसने अपने इंजन की ताकत से मैदान में आते ही तूफानी ऑफरोडिंग मचा दी और मैदान में अपना दबदबा बना दिया। वाकई में महिंद्रा थार जैसी ऑफरोडिंग कोई दूसरी कार नहीं कर सकती।